दोस्तों ये दोनों आदमी यहाँ बैठे होते हैं, तभी वहाँ ये टकला आता है और खाना को यहाँ रखकर भाग जाता है। तब ये आदमी कहता है कि ये इतना सारा खाना यहाँ रख भाग क्यों गया। तब इसका मालिक कहता है कि मुझे क्या पता, शायद इसमें इसकी कोई साजिश होगी। तब ये आदमी कहता है कि मेरी तो किसी के साथ कोई दुश्मनी भी नहीं है। तब इसका मालिक कहता है कि अगर इसमें जहर होगा तो तभी वहाँ ये नौकर आ जाता है और कहता है कि मालिक मैं पानी लाने क्या गया, आप लोगों ने तो इतना सारा खाना मंगवा लिया। तब मालिक कहता है कि हम ये खाना तुम्हारे लिए ही मंगवाए हैं। तब ये आदमी कहता है कि ये कैसा इंसाफ है मालिक, मुझे खाने नहीं दे रहे हो। तब मालिक कहता है कि अरे बेवकूफ, इसे थोड़ी देर खाने दो, अगर इसमें जहर होगा तो ये मर जाएगा और अगर नहीं हुआ तो हम मिलकर खाएंगे। फिर ये नौकर कहता है कि मालिक आप लोग भी खाओ ना। फिर इन लोग मिलकर सारा खाना खा जाते हैं। तभी यहाँ ये टकला आ जाता है और कहता है कि मैं यहाँ जो खाना रख कर गया था वो कहाँ गया। तब ये आदमी कहता है कि वो खाना तो हम लोगों ने खा लिया। तब टकला कहता है कि उसमें तो जहर था और अब इन लोगों के साथ कुछ ऐसा हुआ जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। लेकिन इसे देखने से पहले आप माँ बाप की कसम देने वाले वीडियो को तो लाइक करते हो। देखते हैं आज बिना कसम के कौन कौन इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है। फिर ये नौकर को जहरीले खाना खाने की वजह से मौत हो जाती है।